Now comes the next topic, dear students. Why do people join a group? This is chapter number 7, NCERT book, page number 132, psychology, class 12. Okay. So why do people join a group? We have to understand. We've understood the basic thing about group, because group gives us sense of satisfaction, security, right? And there are certain needs, social needs, psychological needs, emotional needs. So just to satisfy those needs, we really love to be surrounded by people, and that too in an organized manner. Okay, otherwise we don't love to be surrounded by people in a lift or at workplace or in the school. We don't like it, that's crowd. So why do people join a group? Let's understand. Different groups satisfy different needs, that is why people join groups. So there can be competing demands also, as if when you are in the school, you are in the classroom, everybody is your competitor basically, right? All the classmates are your competitors, but the competing demands can be there. But why do we join that group is, one, security. When you come back home, then you feel a sense of security. Yes, this is the place where I feel safe. Aap kahin bhi duniya mein jaakar aa jaye, ghoom aaye, lekin when you reach home, what do you say? Oh wow, this is a beautiful place in the world. That means you feel secure when you are inside your house. Status. Yes, we join group because of the status also. Many a times, sports ke liye ho sakta hai, ek achha school ho sakta hai, ek achhi university ho sakti hai. Self-esteem ke liye bhi. When you are in the group, you know, your self-esteem is also high. क्योंकि आप में एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस आती है कि मैं इस फैमिली को बिलोंग करता हूँ. तो ये जो टोन है, ये आपको क्या देती है? आपके सेल्फ इस्टीम को बढ़ा देती है. ओके, वो बच्चा जो ऑर्फनेज में रहा है और वो कंपैरेटिव टू द अदर चाइल्ड हु लिव्स इन अ फैमिली इन अ वॉर्म्थ एटमोसफेयर, दोनों के कॉन्फिडेंस में और सेल्फ इस्टीम में बहुत फ़र्क होता है. सेटिस्फैक्शन ऑफ वन साइकोलॉजिकल नीड्स एंड सोशल नीड्स. मैंने जैसे बिगिनिंग में कहा, हम सबकी कुछ सोशल नीड्स होती हैं जो पेरेंट्स ही पूरी कर सकते हैं, फैमिली में रहकर हो सकती हैं. यू गो टू स्कूल, यू आर सेटिस्फाइंग दैट. मैनी चिल्ड्रन आर नॉट फॉर्चुनेट इनफ टू गेट एवरीथिंग. देन कम्स द साइकोलॉजिकल नीड्स. हम जरा सा बच्चा घर में उदास होता है तो सब आते हैं उसकी केयर के लिए, उससे पूछते हैं क्या बात है, क्या ट्रबल है. वी शेयर विद ईच अदर. तो साइकोलॉजिकली ऑल्सो वी नीड्स ईच अदर. गोल अचीवमेंट करने के लिए हम अकेले नहीं कर सकते. टुगेदर एवरी वन अचीव मोर. तो जब हम इकट्ठे होते हैं, हम मिलकर किसी भी लड़ाई को लड़ सकते हैं. इट प्रोवाइड्स नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन ऑफ कोर्स. वेन यू आर विद पीपल, वेन यू आर इन द स्कूल अमंग विद योर टीचर्स, दे प्रोवाइड यू इन्फॉर्मेशन एंड दे गिव यू नॉलेज. सिमिलरली वेन यू आर एट योर होम, तो घर में भी पेरेंट्स का एक्सपीरियंस, ग्रैंड पेरेंट्स का एक्सपीरियंस उन लोगों के पास नहीं है जिनके पास ग्रैंड पेरेंट्स नहीं है. ओके, सो दिस इज हाउ, दैट इज व्हाई पीपल जॉइन अ ग्रुप. नंबर वन, विल गो वन बाय वन. सिक्योरिटी, इट प्रोवाइड्स अ सेंस ऑफ कंफर्ट एंड सेटिस्फेक्शन. एज आई सेड, जब आप कहीं भी घूमाएं, घर आके कहते हैं वाओ इट्स अ ब्यूटिफुल प्लेस, कंफर्ट. पीपल फील स्ट्रॉन्गर. हम घर के अंदर होते हैं तो हमें किसी से किसी बात का डर नहीं होता. घर के बाहर हम फिर भी थोड़ा वी आर अफ्रेड ऑफ मेनी थिंग्स, राइट? लेस वल्नरेबल टू थ्रेट. ऑफ कोर्स लेस लिखा है, नो नहीं. वल्नरेबल टू थ्रेट इज वी आर लॉक्ड इनसाइड. जैसे अभी हम लॉकडाउन में अंदर हैं, पर हम इतना नहीं फील कर रहे बुरा, बिकॉज वी नो दैट वी आर सेफ व्हेन वी आर इनसाइड. ओके, देन कम्स स्टेटस. व्हेन वी आर मेंबर्स ऑफ अ ग्रुप दैट्स परसीव्ड टू बी इंपॉर्टेंट बाय अदर्स. So we feel recognized, experience a sense of power. Can you see the child in the picture? Example diya maine. Your school wins in an inter-institutional debate competition. Kisi ne jeet liya, to usko kya acha lagega? Usko ek status mil gaya school mein. So that person feels proud and he think he is better than others. So that gives the status. Self-esteem. When I say self-esteem means, जो हम घर में कभी भी कोई बच्चा कह दे मेरे से ये नहीं हो सकता, द होल फैमिली इज मोटिवेटिंग द चाइल्ड, नो यू कैन डू इट. इट मीन्स हम उसको ऐसे करके उसकी सेल्फ वर्थ रियलाइज कराते हैं और उससे उसकी पॉजिटिविटी, सेल्फ एस्टीम बढ़ जाती है. तो एक पॉजिटिव सोशल आइडेंटिटी मिलती है.
being a member of prestigious group, it enhances one's self-concept. अपने बारे में सोचना, right सोचने के बाद जो है उसका motivation हमें group से मिलता है. Alright? ये देखिए, satisfaction जो है, that is हमारी जो psychological, social needs कैसे हैं? ये pyramid देख रहे हैं आप? सबसे पहले, कोई भी इंसान अगर किसी के पास खाना नहीं है, right? आप उसे आइडिया दें कि तुम्हें ना मैं बहुत अच्छा बिजनेस करा दूंगा या तुम्हें जॉब, वो कहेगा खाना तो दे दो. इट मींस फूड, वाटर, ब्रीदिंग, स्लीप, ये सब हमारी साइकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल बॉडीली नीड्स हैं. पहले ये पूरी होनी चाहिए, ओनली देन आई कैन थिंक ऑफ द नेक्स्ट लेवल. व्हाट इज द नेक्स्ट लेवल? देन आई थिंक अबाउट इट. अब जिसका पेट भरा है, जिसके पास घर है, अब उसे आइडिया आता है भाई आई नीड टू थिंक अबाउट माई सेफ्टी, माई ओन सेफ्टी, माई फैमिली सेफ्टी. फिर हम सेविंग्स के बारे में सोचने लगते हैं, अच्छी हेल्थ के बारे में सोचने. तो ये हो गए सेफ्टी नीड, राइट? सेफ्टी नीड्स के बाद आती हैं बिलोंगिंग नीड्स. फिर हमें लगता है यार हमारे थोड़े ग्रुप होना चाहिए, रिलेटिव्स आए जाएँ, फ्रेंडशिप हो, हम किसी क्लब के मेम्बर हों. तो हम कहाँ आ गए? बिलोंगिंगनेस में. इसके बाद आ जाती है स्टीम नीड्स. अब हम क्या चाहते हैं? रिकॉग्निशन चाहते हैं मार्केट में, हमें लोग रिस्पेक्ट करें, वी शुड बी रिस्पेक्टेड बाय अदर्स. फिर मेरी कुछ अचीवमेंट्स हों, ये आ गई हमारी स्टीम नीड्स. देन कम्स द सेल्फ एक्चुअलाइजेशन लेवल, जो बिल्कुल लास्ट है. उस टाइम पर हम क्या करते हैं? हम प्रॉब्लम सॉल्विंग यानी गिविंग में आ जाते हैं. पहले हम टेकिंग एटीट्यूड में होते हैं, देन गिविंग एटीट्यूड में. यानी फॉर एग्जाम्पल, इफ आई हैव एवरीथिंग एट माई प्लेस, मैं वेल्थ वाइज, हेल्थ वाइज, एवरीथिंग आई हैव, तो मुझे क्या होगा? मुझे सोसाइटी को देने का दिल करेगा, राइट? तो देन कम्स दी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स. तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कि ग्रुप में इट प्रोवाइड सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस. तो आपकी बिलोंगिंगनेस की नीड्स पूरी हो गई, गिविंग एंड रिसीविंग अटेंशन, एस्टीम नीड्स भी पूरी हो गई, लव, पावर, सब कुछ मिल रहा है तुम्हें. यानी साइकोलॉजिकल, सोशल, फिजियोलॉजिकल, एवरी टाइप ऑफ नीड्स यू आर एबल टू फुलफिल. गोल अचीवमेंट, दैट्स अनदर रीजन व्हाई पीपल जॉइन अ ग्रुप. क्यों? बिकॉज ग्रुप हेल्प इन अचीविंग सच गोल्स विच कैन नॉट बी अटेन्ड और अचीव्ड इंडिपेंडेंटली. जो काम मैं अकेले नहीं कर सकती, वो मैं ग्रुप के साथ ही कर सकती हूँ, क्योंकि माना जाता है कि पावर जो मेजॉरिटी में है वो ज़्यादा होती है. ओके, देन इट प्रोवाइड्स, लास्ट हेडिंग ऑफ दिस रीजन इज प्रोवाइड नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन. ग्रुप मेंबरशिप प्रोवाइड्स नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन. मैंने बताया था हमारे घरों में ही अगर आपके पास ग्रैंड पेरेंट्स हैं, वेल एंड गुड, उनका एक्सपीरियंस आप ले सकते हैं. उन्होंने इतने साल में जो गेन किया है वो आपको कुछ ही मंथ्स में समझा सकते हैं, सिखा सकते हैं. उनके एक्सपीरियंस से इट ब्रॉडन्स योर होराइजन. सो दिस इज हाउ वी गेट नॉलेज, इंफॉर्मेशन एंड व्हेन वी आर पार्ट ऑफ अ ग्रुप. ग्रुप सप्लीमेंट दिस इंफॉर्मेशन, वो आपको प्रोवाइड करता है, राइट? तो ये हो गया आपका ग्रुप फॉर्मेशन के बेसिस. आई एम सॉरी वी वर हियर, दिस वॉज द लास्ट पॉइंट एंड वी वर डिस्कसिंग व्हाई पीपल जॉइन ग्रुप्स. ऑल राइट, सो टिल हियर इट, दिस वॉज गिवन ऑन पेज नंबर 132 एंड ग्रुप फॉर्मेशन वी विल रिकॉर्ड इन द नेक्स्ट वीडियो. कीप वॉचिंग, बाय बाय.